है कपड़ा क्या है? अब लिखाएंगे कि हार्डवेयर आइए कैसे ठीक करे। सो आप भी ना बस पेच कसना भी दिखा दोगे लोगों को। लोग देखते हैं देखते हैं ऐसी चीजें है ना, बहुत इंटरेस्टिंग चीज लगती है लोगों को। सब कुछ बिकता है, बेचने वाला चीज है। अरे अच्छा हो। अरे अरुण जी, मैंने उस दिन क्या किया, मुझे मोटरसाइकिल की पैकिंग करनी थी। मैंने यूट्यूब पे डाला, वाकई देखा कैसे पैकिंग होती है, और वो मिल गया खट से। मैंने कहा कि शीशा को क्या करूँ, शीशा के आगे क्या कर रखूँ। उसने क्या कर रखा था, सूखे पत्ते इतना बड़ा था, कपड़े में रखा और रख के वो बांध दिया सीधे। मैंने कहा सूखे पत्ते कहाँ से लाऊं। मैंने भी आइडिया लगाया, मैंने कहा कि वो रुई जो तकिया जो होता है ना, वो फटे उठे लगाया, मैंने वो बांध दिया उसके ऐसे ही। वही देखो ना, वो देख के आपको आइडिया लग गया। मैं कहीं बाहर गया था घूमने के लिए, और वो एक सूटकेस था, उसका नंबर लॉक में भूल गया। हाँ, फिर मैंने यूट्यूब चेक किया। हाँ। उसने बताया, उसने हाँ। उसको उल्टा करो, उसके तीनों के नीचे की गड्ढा सा होता है, उन तीनों को सेम पे लाओ। हाँ? क्या जैसे नंबर लॉक भूल गए ना आप, हाँ। सूटकेस का, हाँ। उसका भी यूट्यूब पर मिल गया था। अच्छा, उसी से करा उसका कैसे बताया?